गाइस इस पोर्से को लाए थे यहाँ पर कुछ या ये ट्रैक अपना जहाँ पर हम करते हैं ऑफरोडिंग। तो ये पोर्से लेके हुए थे हम। तो पोर्से की तो ऑफरोडिंग हो नहीं सकती, तो इसको छोटे मोटे मतलब यहाँ पर ही चढ़ा के देखेंगे तो इसके आज अलॉय व्हील चेंज करवा के लाएंगे। देखते हैं कौन सी पसंद आते हैं कौन सी नहीं। इसके साइज छोटा कराना पड़ेगा क्योंकि गाड़ी छोटी है, इसमें बड़े अलॉय व्हील आते नहीं, इसलिए देखते हैं अभी। तो मोड़ता हूँ गाड़ी को ऐसे ही। यहाँ से जाएगी नहीं, आगे लेनी पड़ेगी। खड़ी हो गई ना तो भाई मैं मानूंगा थोड़ी बहुत हाइट है इसकी। दो गाइस बिल्कुल भी नहीं मुड़ी और यहाँ पर चढ़ चुकी है और आगे लेकर देखते हैं। गाइस